आज 75 के थ्रू आज एक अनोखी जगह पे आए हैं जो झारखंड की राजधानी रांची के पास स्थित है। और झारखंड की राजधानी रांची जो है ये झरनों के लिए, वाटरफॉल्स के लिए फेमस है। और इस वाटरफॉल में आज हम लोग देखने जा रहे हैं 5 धाराओं के मिलन पंचघाघ। Could you give me a sign or maybe write me a letter? I just wanna get closer to feel the heat of your sweater. But why can't you just fall in love? You are what I'm looking for. I know what I'm looking for. Panchghagh Falls is located in Khunti district in the Indian state of Jharkhand. Number of drops 5. Existence of this water is from the banai river. यह रांची शहर से 55 किलोमीटर की दूरी पर रांची चक्रधरपुर मार्ग पर स्थित है। जैसे कि मैं सोच रही थी, मैं ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। नवंबर के स्टार्ट से ही पिकनिक की शुरुआत हो चुकी है, लेकिन यहाँ आके पता चला रांची वासी भी उतना ही उत्साहित है इस पिकनिक के लिए। जरा सा आपको इस वाटरफॉल के साइड के नज़ारे दिखाते हैं। लोगों की काफ़ी भीड़ है। ये नवंबर का जस्ट फर्स्ट संडे ही है। यदि आप अपनी छुट्टियों का आनंद लेना चाहते हैं तथा संडे को कुछ अलग तरीके से बिताना चाहते हैं, तो आई डेफिनेटली सजेस्ट दैट आप नेचर में अपने आप को रिजुवनेट करने के लिए यहाँ ज़रूर आइए। यह जगह आपके लिए प्रकृति तथा दोस्तों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने का एक अच्छा साधन बन सकता है। यहाँ आने के लिए आपको निजी वाहन का उपयोग करना है। Jharkhand is full of nature and the beauty of it becomes double because of its waterfalls, undulating and covered hills and hillocks and jungles. The soil of this area is rocky, sandy and red, which has a gentle slope adjacent to the stream. The famous places of Khunti area are Ulihatu, the birthplace of bhagwan Birsa and Dombai buru. The banai river branches itself out in 5 different streams, generating the ambiguitious singing riverlets through the clusters of rocks unlike Jonha and Hundru. This place is very enjoyable because the Punchghah water doesn't fall from the great height. Still, one can almost hear the roar of the water. यदि आप यहाँ के झरने तथा प्राकृतिक स्विमिंग पूल का आनंद लेना चाहते हैं, तो आप अवश्य अपने साथ एक्स्ट्रा कपड़े ले आइए। यदि आप दिन भर के लिए यहाँ का वन तथा झरने का आनंद लेना चाहते हैं, तो भोजन की व्यवस्था कर सकते हैं। यहाँ रेडीमेड केवल चिप्स और बिस्किट्स की छोटी मोटी चीज़ें अवेलेबल हैं। यह बनई नदी के 5 धाराओं से पंचघाघ नाम की उत्पत्ति है। आज का यह सुहाना सफर बस यहीं तक। फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में एक नए डेस्टिनेशन के लिए। तब तक के लिए थैंक यू। दैट्स ऑल फॉर टुडे।